अस्सलाम वालेकुम, एबी कैटरी से अकरम भट्ट। आज हम कैट के एक बहुत ही कैट और किटन दोनों के बहुत ही जो एक प्रॉब्लम है हर एक की कि इनकी आइस कैसे ठीक की जाए। आज हम आइस के टॉपिक पे बात करेंगे कि आइस के लिए किस तरह हम इनको आइस को क्लीन रख सकते हैं, अपने किटन की आइस को, कैट्स की आइस को, क्योंकि इनकी आइस बहुत जल्दी गंदी हो जाती हैं। और किटन्स की और पिकी ब्रीड की तो बहुत ही ज़्यादा, और एक्सट्रीम पंच की बहुत ज़्यादा आइज़ ना गंदी रहती हैं। इनको एक तो ये तरीका है कि इनको 2 टाइम्स इनकी आइज़ वगैरह को क्लीन रखा जाए। अगर कोई 2 टाइम्स नहीं कर सकता तो 1 डे लाज़मी इसको वॉश किया जाए। मैं आपको 3 तरीके बताता हूँ कि जिनसे आप उनको ना क्लीन रख सकते हैं। एक तो ये इस तरह के कंपनीज़ के लिक्विड्स आते हैं रेडी टू यूज़। आप इनको किसी भी ये मेकअप रिमूवर्स वगैरह, ये तकरीबन कॉटन बड्स वगैरह होते हैं। आप टिश्यू के साथ भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये स्किन को डैमेज नहीं करते, हेयर्स को डैमेज नहीं करते, ये उनकी आइज़ को डैमेज नहीं करते। तो इनके ऊपर ये स्प्रे करना है जस्ट आपने, और उसके बाद इनकी ये आइज़ के ऊपर बड़ा स्लोली करके इनको साफ कर देना है। तो इंशाल्लाह ताला इनकी आंखें खूबसूरत रहेंगी तो पूरा किटन एक अच्छा लगेगा। और दूसरा तरीका ये है कि हर घर में अगर फेस वॉश वाले वाइप्स मौजूद हैं, वेट टिश्यूज मौजूद हैं, आप उनसे भी कर सकते हैं। अल्कोहल फ्री अगर वाइप्स आप अगर घर पे नहीं है तो मार्केट वगैरह से आप परचेज कर लें। अच्छी कंपनीज के भी आते हैं और लो कंपनीज के भी आते हैं, जिस तरह आपको अफोर्डेबल है आप वो लेके आप उनसे भी आइस क्लीन कर सकते हैं। और अगर किसी के पास कुछ नहीं है तो वो जस्ट वाटर के साथ, एक क्लीन वाटर के साथ, यही जो मैंने टिश्यूज बताए हैं आपको, उनके साथ भी आप साफ करें तो इंशाल्लाह ताला आइज उनकी क्लीन रहेंगी और ये हेल्दी रहेंगी। इनकी आइज का आपने किटन्स और कैट्स दोनों का ख्याल रखना है। तो आइज के मसलों के बाद इनकी आइज इन्फेक्शन भी हो जाता है, इसलिए आपने आइज का भरपूर ख्याल रखना है। बाकी आप अपने किटन्स और कैट्स की केयर करें, केयर करेंगे तो इनसे आपको फ़ायदा भी होगा और आपका जो पेट है वो भी हेल्दी रहेगा और आप भी खुश रहेंगे। कोई भी आपको कैट्स के मुतालिक कोई प्रॉब्लम है तो मेरे साथ शेयर करें, इंशाल्लाह उस टॉपिक के ऊपर भी मैं वीडियो बना के तो शेयर करूँगा। फ्रेंड्स में, अपनी फैमिली में मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें। एबी कैटरी से इजाज़त दीजिए। टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।